हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अबरार अहमद, अजंता हॉस्टल बाराबंकी से। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सबसे गंभीर और कॉमन बीमारी के बारे में, जो है टीबी। पल्मोनरी टीबी, फेफड़ों की टीबी। अक्सर 2 हफ्तों से ज़्यादा होने वाली खांसी या 2 हफ्तों से ज़्यादा होने वाला बुखार, जिसमें वजन बहुत कम होना, भूख का बहुत कम लगना, खांसी के साथ खून आना या भूख का न लगना, ऐसी समस्याएं यदि किसी को है तो हो सकता है कि उसे टीबी हो। इनका उपचार के लिए आप हमसे मिल सकते हैं, अजंता हॉस्टल बाराबंकी।